जरूरी एड्स का इलाज है इसमें इसका होम्योपैथिक में किस चीज का एड्स का एड्स का मैंने जलसे पर जिक्र किया था उसके बाद एक मरीज मैंने इंग्लिस्तान में देखा है अल्लाह के फल से जो ठीक हुआ है जलसे पर मैंने जिक्र किया था कि मैंने एड्स के ऊपर बाद डॉक्टरों ने मुझसे पूछा तो अफ्रीका में उनको मशवरा दिया कि सिलेशिया एक लाख ताकत में दी जाए और सिलेशिया वो हर किस्म के बैरूनी हमलों के ख़िलाफ़ जिसम को मुस्तैद करने के लिए इस्तेमाल होती है यहाँ तक कि अगर कोई जिसम में पुरान या पुरानी गोली भी दफन हो किसी फायर किया या छर्रा रह गया हो तो जहाँ भी हो वो उसको निकाल के बाहर कर देगी हैरत अंगेज़ तरीक़ पर काम करती है जिसका कोई भी अभी तक साइंटिफिक जवाब हम पेश नहीं कर सकें लेकिन तजर्बा इतना कती और यकीनी है कि कोई डॉक्टर इसको रद्द नहीं कर सकता डॉक्टर मुबर अजीम डॉक्टर मुबर अहमद को मैं भी मैंने बताया हुआ था या और किसी और से से सुना हो सिलिशिया के मतलब कि इस तरह इसको इस्तेमाल करना चाहिए एहतियात करनी चाहिए वो जब पिछली दफ़ा लंदन आए हुए थे तो उन्होंने मुझे बताया कि एक मरीजा के सुई अंतियों में चली गई थी तो उसका भी उनके पास कोई इलाज नहीं था उस वक्त बड़ी सर्जरी करनी पड़नी थी इन्होंने सिलशिया उस पर इस्तेमाल की तो वो निकली है सीधी जहाँ थी वहीं से सीधी बाहर निकली है और उस जगह जल्द के ऊपर थोड़ी सी ख़ारिश हुई और देखा तो सुई का किनारा बाहर आ गया और आस्ता-आस्ता वो निकल कर उन्होंने फिर खींच ली आराम से और कोई जख़्म नहीं हुआ कोई तकलीफ़ नहीं हुई किस तरह वो आई है ये ऐसी मिस्ट्री है कि कुछ समझ नहीं आती लेकिन मेरे तजर्बे बारहा आया है ऐसा बस एक दफ़ा एक हमारे हमारे हमसए में एक भी भी मेरी हमशियर रहती हैं जिस मकान में उनका मकान था वैन थी वो, वो किराए पर दिया हुआ था किसी को मुल्तान की खातून है जिनके जो आजकल इंग्लिस्तान में रहती हैं उनके बच्चे भी वहीं हैं तो उनके कि, उनकी किसी बेटी को गालबन शीशा चुभा इस तरह कि वो जो गिलास का शीशा होता है ना टेढ़ा हिस्सा वो अंदर जा वो बल्क आ गया यूं और उस पर हमारे भाई जान मरम अहमद डॉक्टर मिर्जा मुनवर अहमद ने कोशिश की निकालने की उसका ऑपरेशन भी थोड़ा सा किया लेकिन वो इतनी ख़तरनाक शक्ल इख्तियार कर चुका था कि फिर वो उन्हें छोड़ दिया वो फूल गया था वैसे तो एडी के करीब कोई ज़्यादा, ज़्यादा गोश्त नहीं होता लेकिन इन्फेक्शन की वजह से फूल कर वो इतना बड़ा हुआ हुआ था और वो उन्होंने कहा कि जी मेरे बस की बात नहीं इसको छोड़ दो जी शायद बस करके आज कुछ हो बाद में निकले तो ठीक करें उन्होंने मुझसे जिक्र किया तो मैंने उनको सिलीशिया का कहा कि आप इसको फ़ौर शुरू करा दें एक तो फ़ायदा ये हुआ कि वो जो सोजिश वगैरह ख़त्म हो गई जो तकलीफ थी जाती रही और मैंने कहा अभी उसको आराम करवाएं फिर आए नहीं फिर देखें क्या होता है करीबन 20-25 दिन हुए होंगे बहुत वक्त लगा था इस मामले में तो उन्होंने देखा कि इसका शीशे का एक टुकड़ा बाहर आ रहा है मैंने कहा अभी कुछ ना करो इसको देखो क्या करता है वो रस्ता रफ्ता वो और आया फिर और आया यहाँ तक कि उन्होंने हाथ से पकड़ के आराम से उसको खींच लिया और कोई जख्म नहीं कोई पस नहीं कुछ नहीं उतना हिस्से को निकाल के उसने बाहर कर दिया अब ये मिस्ट्री है जहाँ तक हमारे मौजूदा इलम का ताल्लुक है मगर अल्लाह तौल ने हमारे दिफा में कुछ चीज़ ऐसी रखी हुई है कि जहाँ बैरूनी मौजूदगी के ख़िलाफ़ जिसम को अगर मुस्तैद किया जाए तो वो आप ही उसको निपट लेता है उससे ये जो बीमारी है एड्स इसमें भी इसी ख़्याल से मैंने तजवीज़ किया होता यह है कि एड्स के जो शक्ल है उसकी अंदरूनी बहुत बारी किल्म है वो जिसम के दिफाई खुलियों के अंदर जो शक्ल पाई जाती है उससे मिलती जुलती है ये अंदर जाकर उसके दिफा के अंदर दाखिल होकर उस पर कब्जा करती है जब आप किसी दवा से एलोपैथिक हो या होम्योपैथिक हो दिफाई निज़ाम को मुतहरक करते हैं तो जितना तेज़ी से वो सेल बढ़ते हैं उसी तेजी के साथ एड्स का जरासीम भी साथ बढ़ रहे होते हैं क्योंकि जैसे कोई छोनी पर कब्जा कर ले किसी फौजी निज़ाम पर काबिल हो जाए तो उस मुल्क के बेचारे के दफा की क्या शक्ल हो सकती है तो एड्स इंसान के जिसमानी दिफाई निज़ाम पर कब्जा करती है और इतनी मुशाबे है उसके कि गोया वो चोर दाखिल हो गया असल पहचाना नहीं जाता मालिक कौन है और चोर कौन है तो इस ख्याल से मैंने एक लाख शिलसियाँ दी कि बहुत ही लतीफ़ पैगाम है ये और मुझे ये यकीन था कि इंसानी जिसम को खुदा तला ने शनाख्त की सलाहियत ज़रूर बख्शी हुई है जितना मर्ज़ी को चोर मुशाबे हो जाए मगर इंसानी दिफा में ज़रूर ऐसी ताकत होगी कि वो पछा ले चुनाचे उसको मैंने वहाँ डॉक्टर्स को मैंने लिखा और मैं कहा कि मुझे बताएं भी तो पहले एक डॉक्टर की तरफ से इतला मिली कि अल्लाह ताला के, के फिर से बहुत कामयाब रही है और बाद ऐसे एड्स के मरीज जिनके मतलक तौर पर साबित साबिशुदा बात थी वो ठीक हो गए फिर एक जरसे पर भी मैंने सुनाया था वाक़ एक ऑपरेशन के वक्त एक मरीज की हालत बिगड़ी तो पता लगा वो एड्स का मरीज़ है तो ये डॉक्टर बहुत परेशान हुए इन्होंने उनको याद आया कि मैंने हदायत दी हुई थी इन्होंने सिलीशिया की एक खुराक दी वो अलग फ़र्ज़ से बुखार वो सब ख़त्म हो गया वो सारी कम्प्लिकेशन जाती रही और एड्स की इलामतें भी गायब हो गई इंग्लिस्तान में मैंने एक तजर्बा किया एक नौब्याहता जोड़ा था वो मेरे पास आए और उन्होंने जो अलामतें बताई मुझे शुभ पढ़ा कि यह एड्स है शुबह का करीबन यकीन था तो मैंने उनको दवाई दी मियाँ को और मियाँ को कहा अलग मुझसे बात करना उसको फिर मैंने समझाया उसने कहा जब आपने आपके चेहरे का असर देखा था मुझे यही इश्यू पड़ा था कि इसको एड्स की तकलीफ है हॉस्पिटल ने बाकायदा टेस्ट किए थे यहाँ मैंने कहा आप ये दवा इस्तेमाल करें और फिर मुझे तकरीबन एक दो महीने के बाद इतला दें कि कोई फ़र्क पड़ा कि नहीं एक दो महीने के बाद उस लड़के ने आके खबर दी बड़ा खुश था कि डॉक्टर ने कहा है कि एड्स है तो सही अंदर लेकिन उसकी शक्ल बदल गई है वो ऑफेंसिव नहीं रही वो बेजर सिर दिखाई दे रही है अब पहले एक्टिव हालत में थी और जैसे नींद आ जाए जा उसको और उसके बाद उसने इजाज़त दी कि तुम मियां बीवी वाले ताल्लुक बेशक कायम करो इस वक्त ये हालत है कि तुम्हें नहीं लग सकती अच्छा वो बड़ा खुश मैंने कहा ठीक है अल्लाह फजल करेगा जाओ फिर नियाम बीवी बन के रहो और अभी आने से चंद दिन पहले वो अपनी बीवी को साथ लेके आया उसका सातवां महीना है प्रेगनेंसी का और बिल्कुल ठीक ठाक उससे मैंने हर तरह सवाल किया उन्होंने कहा मैं बिल्कुल ठीक हूँ डॉक्टर के पास डॉक्टर ने मुझे कहा था उसको शायद अभी तक नहीं पता क्या बात है कि बाकायदा हर छः हफ्ते के बाद या नहीं, नहीं उससे कम अरसे में दोबारा आके रिपोर्ट किया करो या उसने मुझे देखा है वो कहता है बिल्कुल ठीक है कोई परवाह नहीं नॉर्मल डिलीवरी होगी और बच्चा बिल्कुल ठीक ठाक है तो ये एड्स का वो केस है जो मैंने अपनी आंखों से खुद देखा है और जिसके टेस्ट वहाँ के हस्पताों में मौजूद हैं रिकॉर्ड मौजूद है और ये बात अजीब मुझे लगी है वो कहते हैं एड्स मौजूद है अंदर लेकिन निकम्मी हो चुकी है बेकार हो गई है उसके अंदर अब जर पहुँचाने का मादा दिखाई नहीं दे रहा अगर ये ऐसा होता ना होता तो वो कभी इजाज़त ही ना देते मियाँ बीवी को तक ताल्लुक के क्या की और फिर ये कि वो बच्चा पैदा करे बच्चे को इजाज़ा ले रहे हैं देख रहे हैं, हैं बिल्कुल ठीक ठाक है मुझसे जर्मनी से भी एक डॉक्टर ने खत लिख कर गालबन मेरे जलसे की तकरीर का उसको पता चला पूछा था उसको मैंने यही बताया कि मैं आपको बरह रास्त नहीं मैं लिखना चाहता हूँ क्योंकि बड़ी ज़िम्मेदारी की बात है लेकिन जो एम डी दोस्त है आपका उसको मैं जवाब दे रहा हूँ उसको फिर मैंने समझा दिया कि उनको कह दें कि अपनी ज़िम्मेदारी पर करें लेकिन जो तजर्बा करें मुझे भी बताएं फिर ताकि हमारे इल्म में इजाफा हो